क्या आप जानते हैं कि हमारे देश में थोड़ा सा भूकंप आता है तो बिल्डिंग खिलौने की तरह टूटकर नीचे गिर जाती है, लेकिन जापान में सबसे तेज भूकंप आते हैं लेकिन फिर भी यहाँ की बिल्डिंग टस से मस नहीं होती। तो आखिर यहाँ के लोग बिल्डिंग बनाने के लिए कौन सी टेक्निक का यूज करते हैं जिससे कि इनकी बिल्डिंग तेज भूकंप आने पर भी नहीं गिरती? आइए जानते हैं। दोस्तों, भारत में बिल्डिंग बनाते समय उसे कितना भी मजबूत क्यों न बनाया जाए, लेकिन भूकंप आने पर उसको थोड़ा सा नुकसान जरूर होता है। लेकिन जापान में जब भी बिल्डिंग्स बनाई जाती है तो उसके नीचे कुछ इस तरह की टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है जिससे बिल्डिंग को बनाते समय मूविंग प्लेट को लगाया जाता है जो भूकंप आने पर खुद तो हिलती है लेकिन बिल्डिंग को हिलने नहीं देती। इसलिए वहाँ की बिल्डिंग भूकंप को आसानी से झेल लेती है।